أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. معزز و موقر اس بزم کے صدر جلسہ فضیلۃ الشیخ حافظ طارق سوداگر مدنی حفظہ اللہ اور اسٹیج کی زینت بنے علماء و عمراء اکرام، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز طلباء و طالبات، اللہ تعالی نے پہلی آواز، پہلی وحی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی وہ تعلیم پر مبنی ہے. کہا اقرا، تو پڑھ. پھر آگے اللہ رب العزت مقصد تعلیم ذکر کر رہا ہے، بسم ربک الذی خلق، یعنی اس رب کے نام سے پڑھ جس نے پیدا کیا. تو معلوم ہوا کہ تعلیم اگر توحید سے خالی ہو تو اس علم کا کوئی مقام نہیں ہے شریعت کی نظر میں. ہمارا ایک بچہ بڑا ڈاکٹر بن جائے، ہماری ایک بچی بڑی ڈاکٹر بن جائے، بڑا انجینئر بن جائے، مگر اس کے پاس رب کی معرفت نہ ہو، توحید کی بنیادی معلومات اس کے پاس نہ ہو، تو رب العالمین کی نظر میں، شریعت کی نظر میں یہ علم کوئی اعتبار نہیں ہے. بس یہ دنیا تک محدود رہے گا، آخرت میں ایسا علم کچھ کام نہیں آئے گا. معزز حاضرین، میں آپ کو بتا دوں کہ اس ہندوستان میں تقریباً 2004 عیسوی میں ہندوستان کی گورنمنٹ نے ایک کمیٹی تشکیل دی، ایک کمیٹی تیار کیا، جو سابق صدر راجندر کمار ان کی صدارت میں ایک کمیٹی تیار کیا، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ ہندوستان کی اقتصادی، معاشی، سماجی حالات، خاص کر مسلمانوں کے کیا حالات ہیں، یہ جاننے کے لیے ایک تشکیل دی کمیٹی. تو اس کمیٹی نے تقریباً 400 صفحات پر رپورٹ تیار کیا. آج بھی اگر آپ انٹرنیٹ سرچ کریں گے تو وہ رپورٹ آپ کو مل جائے گی. اس رپورٹ میں یہ بات آئی کہ تقریباً 25% مسلمان بچے، 25% مسلمان بچے جن کے ہاتھوں میں قلم ہونا چاہیے، جن کے ہاتھوں میں کتابیں ہونا چاہیے، آج وہ بچے ہوٹلوں میں چائے کے گلاس دھل رہے ہیں. جن کے ہاتھوں میں کتابیں ہونا چاہیے تھا، وہ آج بچے گاڑی کے ٹائر کے پنچر فٹ کر رہے ہیں. معزز حاضرین، تو میں کہہ رہا تھا کہ آج ہمارے مسلمانوں کے معاشی حالت، تعلیمی حالت آج یہ حال پر ہے. اسی رپورٹ میں یہ بات بھی ہے کہ آج مسلمان بچے بچیاں تقریباً صرف 3% ایسے ہیں جو علم حاصل کر رہے ہیں مدارس میں. تو سوچئے 97% بچے بچیاں آج مدارس سے دور ہیں. ان مدارس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، ان مدارس کی بہت زیادہ فضیلت ہے. آپ دیکھیں کہ اگر
ये मदारिस ना हो, ये मदारिस अगर उठा दिया जाए, इन मदारिस को अगर खत्म कर दिया जाए, तो आज हमारे दीन का दारो मदार पूरा बेस जो टिका हुआ है इन्हीं मदारिस पर है। अगर इन मदारिस को उठा दिया जाए तो कोई नमाज जनाजा पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा। अगर इन मदारिस को उठा दिया जाए तो कोई भी निकाह पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा। अगर इन मदारिस को उठा दिया जाए तो बच्चे की पैदाइश पर दुआ देने वाला और कान में अजान देने वाला नहीं मिलेगा। कान में अजान देने की बात गिरचे मुख्तलफी मसला है, बस मैं बात को आगे बढ़ाने के लिए ये बात कही है। मौजूद सामीन, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु जो कि मारूफ और मशहूर सहाबी हैं, जो सबसे ज्यादा हदीसें रिवायत करने वाले हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना जिन्होंने पाया सिर्फ और सिर्फ 3 साल के करीब उन्होंने जमाना पाया, मगर आप देखें सबसे ज्यादा हदीसें बयान करने वाले वो सहाबी हैं। जबकि उसके बावजूद दीगर सहाबा इकराम जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 23 साल गुजारा, 22 साल गुजारा, 21 साल गुजारा, उनसे कई साल ज्यादा गुजारा, मगर सबसे ज्यादा रिवायत बयान करने वाले हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। वो कैसे? वो मदरसे के तालिबे इल्म हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने का मदरसा अहलुस्सुफा जो मस्जिद नबवी के अंदर था, जहां पर 70 सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन इल्म हासिल करते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीसें लेते थे। तो ये इल्म की बरकत है जिसकी वजह से हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे ज्यादा हदीसें बयान करते थे। मदरसे के तलबा की फिक्र, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे, मदरसे में पढ़ने वाली बच्चियां की कितनी फिक्र किया करते थे। रिवायत में आता है माई आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कोई भी ग़िज़ा पेश की जाती, खाना पेश किया जाता, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ये सवाल करते कि क्या अहलुस्सुफा खाए या नहीं खाए, अहलुस्सुफा का ऐशा हुआ या नहीं हुआ, उनका डिनर हुआ या नहीं हुआ, उनका ब्रेकफास्ट हुआ या नहीं हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले ये इस्तिफ़सार करते थे। एक मरतबा हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैं सख्त भूख का मरहला था, सख्त भूख का मरहला था, मदरसे के तलबा थे, अहलुस्सुफा पढ़ते थे ये, इनका कोई काम काज नहीं था, मुस्तकिल कोई जरिया आमदनी नहीं था। वो बयान करते हैं कि एक मरतबा सख्त भूख थी, भूख की बड़ी शिद्दत थी। वो बयान करते हैं कि मैं तलाश कर रहा था कोई नेक आदमी मिल जाए हमारे अहलुस्सुफा के खाने का बंदोबस्त कर दे। वो बयान करते हैं कि मैं एक भूख की शिद्दत में लोगों को तलाश करते हुए रास्ते पर खड़ा हो गया, देखा कि हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु गुजरे, बहाने में बहाना सवाल किया, पूछा कुरान की एक आयत के ताल्लुक से पूछा आपने, ताकि अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरा हाल समझे कि मैं भूख से हूं, फिर मुझे खाने के ताल्लुक से पूछे, दावत दे दें। मगर हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु उनकी फीलिंग को, उनके एहसासात को नहीं समझा, जवाब दे दिए फिर आगे बढ़ गए। फिर उसके बाद हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु का गुजर हुआ, हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात हुई, हजरत उमर इब्न खत्ताब से यही सवाल किया, हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी नहीं समझा, वो भी गुजर गए। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की तो फौरन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाल समझ लिया। अल्लाहु अकबर। पूछा अबू हुरैरा खाना खाए हो? कहा नहीं अल्लाह के रसूल। फिर अल्लाह हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर ले गए, इजाजत तलब किए, घर में पूछा कि घर में क्या है आज, तो एक प्याले में दूध लाया गया, पूछा ये दूध कहां से है, कहा कि फुलां अंसारी ने आपको हदिया भेजा है। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा से कहा कि अबू हुरैरा अहलुस्सुफा के तमाम तलबा को मेरे घर लेकर आओ। तमाम तलबा को लाया गया, आपने दूध में बरकत की दुआ पढ़ी, फिर तमाम सहाबा अहलुस्सुफा के तलबा ने इस दूध को नोश फरमाया। तो ये मदरसे के ताल्लुक से, मदरसे में पढ़ने वाले तलबा और तालिबात के ताल्लुक से ये ख्यालात थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में। इस इल्म की कितनी बरकत है
कि एक सहाबी रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। दो भाई थे, दो सगे भाई थे। एक भाई का काम यह था कि सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठते थे, हदीसों को लेते थे, इल्म हासिल करते थे, जबकि दूसरे भाई कम काम काज के लिए जाते थे, कमाई के लिए जाते थे, और वो मेहनत पढ़ करके घर पर जो लाते थे उसी में बसेरा होता था, बड़ी मुश्किल से गुजर होता था। उसके बाद भाई को तकलीफ हुई, मैं तो मेहनत कर रहा हूं, घर लेके आ रहा हूं, अगर दो आदमी मिल जाएं, दो भाई मिल जाएं इस मेहनत में, तो घर के अखराजात बहुत आसानी से चलेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के शिकायत की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के शिकायत की कि ये मेरा भाई मेरा हाथ नहीं बढ़ाता है, मुझे काम काज में मेरा हाथ नहीं बढ़ाता है, घर में तंगी का माहौल है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लअल्लका तुर्ज़िकुहु बिही, कि शायद जो तुम्हें रिस्क बस हो रहा है, जो काफी हो रहा है, ये जो इल्म हासिल कर रहा है इसी बरकत की वजह से ये रिस्क काफी हो रहा है। अल्लाहु अकबर। तो हमें आज सोचने की जरूरत है, हमें आज समझने की जरूरत है। आज देखें हमारे उम्मत मुस्लिमा का हाल क्या है। खुद ये शहर बेंगलोर जहां पर हमारा मदरसा वाकई है, बेंगलोर के अंदर, वो मदरसे के अतराफ व अकनाफ के हालात देख लें। अभी करीब करीब की बात है, आपको मालूम है एक इंटरेस्ट कंपनी है, महिला कंपनी जिसमें खास ख्वातीन को इंटरेस्ट दिया जाता है, सूद दिया जाता है, सूद की रकम दी जाती है 1,00,000 रुपया। माहौल क्या बना कि शायद ही उन अतराफ व अकनाफ, मदरसे के अतराफ व अकनाफ आप देख लें घरों में, शायद ही कुछ घर बच जाएं जिस घर से खातून इंटरेस्ट ना ली हो। एक वाकया पेश आ गया कि एक खातून जो है इंटरेस्ट ले ली, अब उस इंटरेस्ट को फेड़ना था, पैसे को फेड़ना था, अदा करना था, शोहर से तलब कर रही थी बार बार, शोहर उतनी हैसियत नहीं थी, मना कर देते थे, चले जाते थे, तो जब देखा कि ये पैसा वापस अदा नहीं हो रहा है तो वो खातून डायरेक्ट जिना में डूब गई, ये वाकिया सच्चा वाकिया है जो यहां से सिर्फ 2 किलोमीटर के अंदर ये वाकिया पेश आया है, ये वाकिया सच्चा वाकिया है। वो औरत, शोहर दिन में काम काज के लिए जाता था और औरत जो है जिना के लिए, बदकारी के लिए गैर मर्दों से मुलाकात करती थी ताकि इंटरेस्ट का पैसा कवर करके माहाना में अदा कर दूं। अल्लाह अकबर। शोहर को जैसे ही इल्म हुआ, इस औरत का, तो जैसे ही इल्म हो गया, मालूम हो गया, तफ्तीश के लिए जब पूछताछ हुई तो फौरन औरत अपने कमरे में गई और अपने आप को खुदकुशी कर ली, जान से मार ली। अल्लाहु अकबर। ये हमारे मुस्लिम खवातीन का हाल है। आप देखें छोटे छोटे बच्चे मोहल्ले के अतराफ व अकनाफ में क्या मामला है। छोटे छोटे बच्चे, तकरीबन आप देखें 7 साल 8 साल के छोटे छोटे बच्चे किनारों में खड़े होकर के बीड़ी और सिगरेट पी रहे हैं, नशावर चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं। आप देखें छोटे छोटे बच्चों के जेब में आज हथियारे हैं, चाकू है उनके हाथ में, पैसा छीनते हैं दूसरों से, चीजें छीनते हैं दूसरों से। ये क्यों आखिरकार, ये 7 साल के बच्चे के अंदर इतनी हिम्मत कहां से आई? ये 7 साल का बच्चा सिगरेट और बीड़ी हाथ में क्यों पकड़ रहा है, नशावर चीजों का इस्तेमाल क्यों कर रहा है? 3rd स्टैंडर्ड के बच्चे, 4th स्टैंडर्ड के बच्चे ड्रग्स लेते हैं, ये तक भी आज मोहल्ले में, हमारे मोहल्ले में ये सब मामला सुनने को आते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? अगर बात घूम पलट करके अगर जाई तो सीधी सी बात है, घर में उस बच्चे की तरबियत नहीं हुई, बाप चला गया अपनी काश्तकारी के लिए, अपनी मेहनत के लिए, अपनी मजदूरी के लिए बाप चला गया, और मां को इल्म ही नहीं है कि कैसे अपने बच्चे की तरबियत करे। मां के सामने तो वो टीवी है, बच्चा कहां जा रहा है, किधर जा रहा है, मां बस प्रोग्राम्स का मुशाहदा करती है, बच्चा क्या करके आ रहा है, बच्चा कैसी चीजें इस्तेमाल कर रहा है, बच्चा किन किन की सोहबत में है। तो खुलासा कलाम यह है कि मां को तरबियत करना नहीं
نہیں آتا. ماں کو تربیت کرنا کیوں نہیں آتا؟ کیونکہ ماں کو علم نہیں ہے, وہ دین سے دور ہے. تو لہٰذا اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے, ان حالات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے سوچا کہ خواتین کا ایک ادارہ ہو جائیں, جو SLC سے پڑی ہوئی بچیاں جو گھروں میں شادیوں کے انتظار میں ہیں, یا پھر سیکنڈ پیو سے بڑی ہوئی بچیاں جو گھروں میں شادی کے انتظار میں ہیں, یا پھر ایسے خواتین جو گھروں میں خالی رہتی ہیں, پروگرامز کا مشاہدہ کرتی ہیں, یا پھر ان کے اتنی ضروریات, ان کے اتنی محنتیں نہیں ہوتی, ذمہ داریاں نہیں ہوتی. تو لہٰذا کچھ مختصر سا ٹائم ہم نے یہ رکھا ہے کہ 10 سے 1 بجے تک ان خواتین کے لیے دینی معلومات ہو جائیں. تقریباً ہم نے 6 سے 8 سال تک کا کورس نچوڑ کر کے بنایا ہے تاکہ یہ خواتین علم حاصل کر لیں. اگر یہ خواتین سیکھ جائیں, اگر یہ خواتین علم حاصل کر لیں, تو ان کے بچوں کی تربیت صحیح سالم ہوگی. ان کے بچے, چھوٹے چھوٹے بچے روزہ رکھیں گے, ان کے چھوٹے چھوٹے بچے نمازوں کو آئیں گے, ان کے شوہر نمازوں کو آئیں گے. خواتین, خاتون جگائے گی اپنے شوہر کو نماز کے لیے چلو, اپنے بچوں کو بولے گی کہ نماز کے لیے چلو, اپنے بچوں سے کہے گی کہ بیٹا ابھی ٹائم باقی ہے, تھوڑا قرآن اٹھا کر کے تلاوت کر لینا. یہ واقعی معزز سامعین, یہ خاتون کی زبان کا اثر مردوں پر بہت زیادہ ہوتا ہے, یاد رکھیے. آپ دیکھیں فرعون ظالم بادشاہ, ظالم بادشاہ فرعون, جیسے ہی بات پہنچی کہ اس مصر میں پیدا ہونے والا ایک بچہ پیدا ہوئے گا, وہ کل کا دن بڑے ہو کر کے آپ کی جان کا سبب بنے گا, آپ کے خلاف کھڑا ہوگا. جیسے ہی بات پہنچی تو فرعون نے یہ اپنے حواریوں کو یہ فیصلہ سنا دیا کہ جو بھی بچہ اگر پیدا ہو اس کی نگرانی کریں اور اس بچے کو قتل کر دیا جائے. باقاعدہ طور پر کسی بھی گھر میں چھوٹا بچہ اگر پیدا ہوتا تو اس کو قتل کر دیا جاتا تھا. ہوا یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی ایک گھر سے, اور ماں ڈر کے مارے اس بچے کو صندوق میں دریا کے پار چھوڑ دیا, دریا پر چھوڑ دیا بند کر کے. وہ بچہ گیا فرعون کو, فرعون کی اہلیہ آسیہ, آسیہ کو ملا. تو دیکھیے فرعون کو معلوم ہے کہ جو بھی مرد بچہ پیدا ہوئے گا وہ میری جان کا ذمہ دار رہے گا, وہ جو ہے میرے خلاف کھڑا رہے گا. اتنی بات معلوم ہونے کے باوجود بھی آسیہ نے فرعون کو منوایا. یہ کیسے؟ عورت کی زبان کا اثر. تو انہی چیزوں کو سوچ کر کے کہ اگر ایک عورت یہ 2 سالہ 3 سالہ 2.5 سالہ اگر کورس پڑھ لے مدرسے کے اندر, تو انشاءاللہ باذن اللہ وہ اپنے گھروں میں مکتبے قائم کر سکیں گی, وہ اپنے بچوں کو تعلیم سکھائے گی, دین سے آراستہ کرائے گی. یہ تمام چیزوں کو رکھ کر کے ہم نے فیصلہ کیا, ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر کے یہ فیصلہ کیا کہ ان مدارس کا قیام ہو جائے. معزز حاضرین, ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ان مدارس کو مستحکم کریں, ان مدارس کو مضبوط بنائیں. یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے. دیکھیے اللہ رب العزت نے ہمیں قرآن کریم سورۃ التوبہ میں 8 لوگوں کا ذکر کیا کہ جن لوگوں کو زکات دی جاتی ہے اس میں سے ایک یہ ہے, وفی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, اللہ کے راستے میں. تو لہٰذا مدارس کو مستحکم کرنے کے لیے جب ہمیں ایک مال کا 2.5% حصہ نکالنا ہی ہے, تو ان مدارس کو دے کر کے تاکہ یہ بچے علم سیکھیں, یہ بچے علم سے آراستہ ہو جائیں, کل کا دن باعمل نوجوان بنے, ان نوجوان میں سے شمار ہو جائے یہ بچوں کا جن کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 7 قسم کے لوگ جنہیں عرش کا سایہ ملے گا اللہ رب العزت کے. تو لہٰذا ہمیں ان مدارس کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں صرف یہ سمجھ میں آتا ہے, یہ سوچنے میں آتا ہے کہ یہ مدارس کیا کر سکیں گے, یہ مدارس کیا کر سکیں گے. دیکھو وہ مولوی صاحب آ گئے چھوٹے چندے کے بل بک لے کر کے, وہ مولوی صاحب آ گئے بل بک لے کر کے, اور یہ مدرسے پڑھ کر کے کیا کریں گے. اگر ترقی ملتی ہے تو ڈاکٹر بننے پر ملے گی, ترقی ملے گی تو IPS بننے پر ملے گی, ضرور ملے گی. مگر اگر بچہ توحید سے عاری ہو گیا, توحید سے خالی ہو گیا, اس کو اسلام کی بنیادی معلومات ہی نہیں ہے, تو سمجھ جائیے ایسی ترقی صرف دنیا تک محدود رہ جائے گی, آخرت میں ایسی ترقی کچھ کام نہیں آئے گی. علامہ اقبال
शायर हिंद उनसे सवाल किया गया, पूछा गया। देखे क्या पूछा गया, किसी ने पूछा ये मदरसों की और मकतबों की जरूरत क्या है, जरूरत क्या है, जरूरत तो असरी तालीम पढ़ने पर है, ये मदरसों की जरूरत ही नहीं, इसको उठा दिया जाए, बंद कर दिया जाए। तो अल्लामा इकबाल ने बेहतरीन जवाब दिया। जवाब क्या दिया उन्होंने, कहा अगर इन मदारिस को हिंदुस्तान से उठा दिया जाए, अगर इन मदारिस को हिंदुस्तान से अगर उठा दिया जाए तो जो हाल अंदलुस के अंदर मुसलमानों का हुआ, क्या हुआ कि 800 साल तक मुसलमानों ने वहां हुकूमत की, 800 साल तक मुसलमानों ने वहां हुकूमत की, मगर आज देखे मुसलमानों का नाम नाम नहीं है वहां पर। कुछ चीजें बाकी रह गई हैं जो टूरिस्ट टूर के तौर पर जाती हैं नजारे के लिए, कुछ चीजें बाकी हैं। तो वही हाल अगर हिंदुस्तान के अंदर ये मदरसे ये मकातिब अगर उठा दिया जाए तो जो हाल हिंदुस्तान के अंदर हुआ वही हाल ये हिंदुस्तान के अंदर भी हो जाएगा, सिर्फ ताजमहल और कुतुब मीनार देखने को मिल जाएगा, कुछ सिर्फ ताजमहल और कुतुब मीनार देखने को मिल जाएगा। हमारा दीन निकाह पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा, जनाजा पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा, बच्चे की पैदाइश पर दुआ देने वाला नहीं मिलेगा, यह हाल हो जाएगा और पूरी कौम पस्ती की तरफ चले जाएगी, पूरी कौम जलीलोखार हो जाएगी। आज के माहौल में निशाना जो बनाया जा रहा है इन्हीं मदारिस को निशाना बनाया जा रहा है, इन्हीं मदारिस को आज निशाना बनाया जा रहा है। हर किसी के दिल में दुश्मनान इस्लाम के दिल में यही बात है, इसी के ताल्लुक से इनकी मीटिंगें होती हैं, इसी के ताल्लुक से इनके मशवरे होते हैं कि अगर इन मदारिस को हटा दिया जाए, इन मदारिस को बंद कर दिया जाए तो मुसलमान सिर्फ नामी रह जाएंगे, उनके अंदर इस्लाम खत्म हो जाएगा। उनकी यही कोशिशें चल रही है, यही कोशिशें चल रही है। तो ऐसी हालत में हमें इसकी अहमियत, उस पर तवज्जा देने की, मदारिस पर तवज्जा देने की और ज्यादा जरूरत पड़ जाती है। जो हालात आज हिंदुस्तान के हैं उन हालात के हिसाब से जो है मदारिस पर तवज्जा देने की और ज्यादा जरूरत पड़ जाती है। तो लिहाजा इन तमाम चीजों को देख करके इन मदारिस का क़याम किया जा रहा है और खास तौर से मरियम बिनत इमरान जो 2 साल कोर्स है, इंशाल्लाह मैं मदरसे की अभी रिपोर्ट थोड़ी देर के बाद रिपोर्ट पेश करूंगा जिसमें आप लोग इंशाल्लाह देख लेंगे कि हमारे मदरसे की एक्टिविटीज़ क्या हैं, नशातात क्या हैं और अभी हमें क्या करने जा रहे हैं और आगे अजाइम क्या हैं, ये तमाम रिपोर्ट बिस्मिल्लाह ताला में पेश करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बच्चों को बच्चियों को मदारिस में पढ़ाने की तौफीक अता फरमाए, मकातिब में उनको दीन सिखाने की तौफीक अता फरमाए, उनको तौहीद से आरास्ता करने की तौफीक अता फरमाए, उनको कुरान जैसा इल्म सिखाने की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें तौफीक अता फरमाए। अक़ुल क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइलिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फस्तग़फिरू इन्नहू हुवल ग़फूरुर रहीम।